अचानक उसका अलार्म क्लॉक जोर से चिल्लाता है। रिंग रिंग रिंग। उठो उठो, बस 5 मिनट और। फिर मुझे मत मारो, मैं भी ड्यूटी पर हूँ। बच्चा चंकर कंबल ओढ़ लेता है। बच्चा डरते हंसते कहता है, ये सपनों में हो रहा है ना। लेकिन अलार्म साइड में कूद जाता है और मजाक में जुबान निकालता है। नाइस ट्राई। बच्चा गुस्से में तार खींचता है, लेकिन अलार्म चमकता है और बोलता है, बैटरी भी है मेरे पास। सी ही। ब्रेकफास्ट टाइम। और हवा में टोस्ट उड़ाने लगता है। बच्चा हक्का बक्का खड़ा है। इधर अलार्म कूद रहा है, उधर टोस्टर नाच रहा है। टाइम पर सो, वरना तुम्हारे गैजेट्स मिलकर तुम्हें उठाएंगे।